तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले टॉप 3 डॉग ब्रीड्स तो के बारे चलिए में। शुरू करते हैं। हमारे फर्स्ट नंबर पे डॉग ब्रीड आती है रॉटविलर। रॉटविलर एक ब्रिटेन ब्रीड का डॉग है गाइस, और ये हमारा लैब्राडोर हमारे इंडिया में मोस्ट आर्मी में यूज़ होता है। और जर्मनी की तरफ से आया जर्मन शेपर्ड भी बहुत बड़ा एग्रेसिव डॉग है। और दोस्तों यार, आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करते, दिल से बुरा लगता है। प्लीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना यार।